हेलो दोस्त, कैसे हैं आप लोग? लगता है अच्छे होंगे। तो बजे सुबह के 10। थोड़ा आज थोड़ा मौसम बहुत अच्छा है, गर्मी भी है और हवा भी थोड़े थोड़े आ रहे हैं। तो मज़े में दुकान कर रहा हूँ। तो अब मैं घर जाऊँगा, घर में थोड़ा खाना वाना खा के तो फिर मैं दुकान जाऊँगा। आज कुछ ज़्यादा नहीं, मटन करी और कुछ फ्राइड राइस है। तो खाना खाने के बाद तो मेरा बीबी काम कर रहा था बागान पे, तो मैं थोड़ा हाथ बटाया। तो फिर देखते देखते शाम हो गई। तो शाम में मेरे बीबी मुझको चाय बिस्किट दिया। तो अभी बज रहा 8। तो ब्लॉग को ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे। थैंक फॉर वॉचिंग, बाय बाय।